चूहा कैसे घुस जाते होंगे यार वहाँ गाड़ी के अंदर। फिल्टर भी नहीं लगा ना, फिल्टर नहीं लगा जी, वहीं की बात लग गया क्या? करवा लेना जरूरी है, नहीं तो कूलिंग कॉइल चलिए बोलूँगा जाके आप। ये है पांडे जी हैं, पुष्पराज नगर में हैं। ये थे जेडी साहब, जिला शिक्षा विभाग में, मध्य प्रदेश शासन में, हो गए हैं रिटायरमेंट। का काम है करवा लेना। इनके पास गाड़ियाँ 3 तो हैं, गाड़ी पे खर्चा आगे ज़्यादा है ना। फिल्टर चौक है, हाँ कूलिंग कॉइल अभी आधी चौक अभी चले, फिल्टर नहीं डलवाएंगे तो आगे चल कूलिंग कॉइल चौक होगी, उसकी सर्विसिंग का चार्ज लगेगा। और कूलिंग कॉइल एल्यूमिनियम को, फिल्टर नहीं डलेगा, सर्विसिंग नहीं होगी, धीरे धीरे एल्यूमिनियम को मिट्टी गला देता है। कूलिंग कॉइल चेंज होगी तो फिर 7-8 हज़ार का खर्चा लंबा खर्चा बढ़ जाएगा। चलिए बोलता हूँ जाके। सही हो जाएगा। हाँ हाँ।